गुड इवनिंग गाइस। तो ये है नायशा। नायशा को क्या हो गया है? तो नायशा की तबीयत ठीक नहीं है। नायशा को सर्दी जुकाम हो गया है और ये फर्स्ट टाइम उसका सर्दी है और ये फर्स्ट टाइम कोल्ड कफ को एक्सपीरियंस कर रही है। तो नायशा बेबी, कैसा लग रहा है आपको? अभी हमने नायशा को सरसों के तेल में लहसुन को गर्म करके इसे इसके फुट पे, इसके चेस्ट पे लगाया है। तो अभी ये थोड़ी सी ठीक है, ये खेल रही है। प्लीज मेरी बेटी के लिए आप लोग दुआ कीजिए कि ये जल्दी से ठीक हो जाए, है ना? ब्लैंकेट से नहीं खेलो बेटा, नहीं बेटा, नहीं नहीं नहीं। नायशा को क्या हो गया है? यस, सर्दी हो गया मेरी बेबी को। तो आप भी अपने बच्चे को शुरुआती ठंड से बचाए। छींक आ गई। देखिए, सही बात पे नायशा को छींक आ गया। तो आप भी अपने बच्चों को रात में सोने से पहले ज़रूर सरसों का तेल ज़रूर लगाएं, थोड़ा वार्म करके, ताकि बच्चे अच्छे से स्लीप हो करे और उन्हें ठंड ना लगे। ओके, थैंक यू, बाय बाय।